हेलो दोस्तों, फिर से आपका स्वागत है आपके अपने चैनल कंप्यूटर वर्ल्ड में। फिर से आज एक नया प्रॉब्लम सॉल्व किया जाएगा। ये डेल का लैपटॉप है, बीप साउंड आवाज़ दे रहा है। इसको ऑन करके देखते हैं। ये ऑन होते ही बीप साउंड का आवाज़ करेगा। देखिए, इसमें अधिकतर डेट टाइम का भी समस्या होता है। इसको पहले हम लोग डेट टाइम देख कर ही करेंगे। देखिए, ये डेट टाइम 2013 दिखा रहा है। तो इसमें अधिकांश सीमोस वगैरह की प्रॉब्लम होती है। तो आज हम इसको सॉल्व करके देखते हैं कि ये हो पाता है कि नहीं। ठीक है, तो लैपटॉप हम खोल लेते हैं। थोड़ा वीडियो लंबा हो जा रहा है, इसलिए वीडियो को थोड़ा फास्ट किया गया है। आप इस वीडियो को अंत तक देखें। सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि रिपेयरिंग रिलेटेड वीडियो हम हमेशा इस पर डालते हैं। देखिए, ये लैपटॉप खुल गया और देखिए इस जैक में लैपटॉप खुलने से एक पहले ही से ये सीमोस बैटरी बाहर गिरा हुआ है। ठीक है, ये यानी कि वो जैक का ही कुछ समस्या है, जिसकी वजह से सीमोस बैटरी बाहर निकला हुआ है अपने आप। इस बैटरी को पहले देख लेते हैं कि ये 3 वोल्ट बैटरी दे रहा है कि नहीं। अगर तो बैटरी 3 वोल्ट नहीं होगा तो ख़राब बैटरी होगा। इसको हम चेक कर लेते हैं मल्टीमीटर से। नहीं, ये 3 वोल्ट नहीं दे रहा है, यानी कि बैटरी डेड है। बैटरी डेड है, ये दोनों तरफ से देख लिया गया कि बैटरी डेड है। अब इसमें हम न्यू बैटरी लगाएंगे। देखिए, न्यू बैटरी पहले हम चेक कर लेते हैं, क्योंकि न्यू बैटरी भी बहुत सारे बैटरी डिस्चार्ज रहते हैं। तो इसको हम पहले चेक कर लेते हैं। चेक करके ही जैक में लगाया जाएगा, सीमोस जैक में। उसके बाद देखा जाएगा कि बीप साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है, और डेट टाइम रीसेट हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो ये पहले हम चेक कर लेते हैं, ये 3 वोल्ट है कि नहीं। हाँ, ये एग्जैक्ट 3 वोल्ट है, यानी कि ये सीमोस बैटरी चार्ज है। अब इसको जैक में लगाएंगे और लगा के फिर लैपटॉप को पैक करेंगे। देखिए, ये इस जैक में लगाया जा रहा है, लेकिन ये जैक में लग नहीं रहा है, क्योंकि ये ऑलरेडी पहले से जैक टूटा हुआ है, जिसकी वजह से पुराना बैटरी गिर गया था। ये जैक टूटा हुआ है। अब इसमें जैक नया लगाना पड़ेगा। चलिए हम लोग नया जैक लगाते हैं। एक दूसरे बोर्ड से जैक निकाल के तब इसमें लगाते हैं। ये दूसरे बोर्ड से निकाला हुआ है। ये पुराना वाला जैक है, इसको हम हटा देते हैं। और ये जैक जो दूसरे मदरबोर्ड से निकाले हैं, अब इसको हम सोल्डिंग करके फिट कर लेते हैं, लगा लेते हैं। तब नया सीमोस बैटरी इसमें लगाएंगे। चलिए इसको हम सोल्ड करते हैं। सोल्ड करके फिर चेक करते हैं। सब्सक्राइब ज़रूर करना, और इस चैनल पर अधिकतर रिपेयरिंग का ही वीडियो मिलेगा आपको। चलिए, ये सोल्डिंग हो गया है। अब सोल्डिंग होने के बाद अब उस बैटरी को लगाएंगे, आसानी से वो अब फिट हो जाएगा, क्योंकि उस जैक का लॉक टूटा हुआ था, जिसकी वजह से सीमोस को पंच करके रखता है। देखिए, ये लग गया आसानी से। अब इसको हम जैक में भी 3 वोल्ट हम लोग चेक करते हैं। अधिकतर होता क्या है कि आप लोग सीमोस बैटरी लगा देते हैं, और लगाने के बाद पता चलता है कि वो मदरबोर्ड में 3 वोल्ट नहीं पहुँच रहा है, जैक की समस्या की वजह से। यहाँ पे जैक भी लगा दिया हूँ, यहाँ पे 3 वोल्ट दिखा रहा है, यानी कि अब इसकी समस्या ख़त्म हो गई। अब मुझे लग रहा है कि ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। जो 5 बीप का जो साउंड दे रहा है वो सॉल्व हो जाएगा। अब इस लैपटॉप को मैं देखता है, इसका सबसे पहले तो एक टाइम सेट कर ले जाए, क्योंकि मैंने सीमोस लगाया है तो टाइम पहले सेट कर ले जाए। 2013 का है। करंट टाइम सेट कर लेते हैं बायोस में, और सेट करके फिर से हम ऑन करके देखेंगे क्या वो डेट टाइम रीसेट हो गया है, या फिर जो बीप साउंड 5 बीप साउंड दे रहा है, क्या वो दोबारा दे रहा है कि नहीं दे रहा है। देखिए, मैंने ट्राई किया फिर से, नहीं, ये 2022 जो सेट किया गया है वही रहा है। ठीक है, और ये रीसेट नहीं हुआ है, यानी कि मेन प्रॉब्लम वो जैक टूटा हुआ था और सीमोस ख़राब हुआ था। अब उसको हम पैक कर लेते हैं। पैक करके फिर फाइनली एक बार और चेक करेंगे। इसलिए वीडियो को अंत तक देखिए, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। कंप्यूटर वर्ल्ड गोपालगंज चैनल का नाम है। ठीक है, और वीडियो लंबा होने की वजह से थोड़ा फास्ट कर दिया गया है। ठीक है, अब देखिए, ये लैपटॉप पैक हो गया है। अब इसको ऑन करते हैं। फाइनली एक बार देखा जाता है ये लैपटॉप ओके हो गया है नहीं। अब बीप साउंड नहीं बज रहा है। लैपटॉप ऑन हो गया, बीप साउंड नहीं बजेगा, और डेट टाइम भी नहीं रीसेट होगा। अब ये हम लोग डेट टाइम भी देख लेते हैं। बायस थोड़ा सा लेट से खुलता है लैपटॉप पैक होने की वजह से। देखिए, यहाँ पे रीसेट नहीं हुआ है, 2022 का 2022 ही दिखा रहा है।
ठीक है, इस तरह से इस तरह की प्रॉब्लम सॉल्व किया जा सकता है। अधिकतर बहुत सारे लैपटॉप में टाइम चेंज रीसेट होते रहता है। फिर से मिलते हैं अगले वीडियो।